गुड मॉर्निंग गैस। तो यार अभी हम लोग सिमुल तारा स्टेशन पे, और रात को भाई हम लोग सो गए थे लोग ट्रेन में। तो यार मधुपुर उतरे नहीं पाए लोग। उसका बाद यार 3 बजे करीब में हम लोग इस स्टेशन पर उतरे लोग, ठीक है। उसके बाद से सोए थे लोग अंदर में, केबिन में, वेटिंग रूम में सोए थे लोग। एंड उसका बाद से अभी हम लोग बाहर निकला, क्योंकि अभी ट्रेन है अमृतसर एक्सप्रेस, तो उसी को पकड़ के जाना है मधुपुर। तो यार उतरने का टाइम था हम लोग को करीब मधुपुर में, टाइम था 3:15 का आसपास में था मधुपुर में, उसको स्टॉपेज था। और हम लोग सोए थे लोग 3:30 नहीं 4 बजे इधर उतरे लोग। हाँ 4 बजे के लगभग में इधर उतरे लोग हम लोग। और बाकी का कुछ नहीं भाई, बस ये कुछ स्टेशन का नज़ारा देख सकते हो, और ये पीछे का नज़ारा है। तो और क्या भाई लोग, बस वही यार गलत हो गया यार, सोए थे लोग यार, अलार्म वगैरह मोबाइल नहीं लगाए थे लोग, और ना ही स्टॉपेज चेक किए थे लोग नेट पे कि कितना स्टॉपेज धरेगा ट्रेन में, कितना नहीं धरेगा। तो लोचा हो गया है। तो और क्या करना है यार, जो हो गया सो हो गया। अब उसको लेकर कुछ फ़ायदा है नहीं, ठीक है। अभी 6:30 हो रहा है टाइम, और अभी स्टेशन पूरा खाली है, देख सकते हो। और भाई एक बार फिर से यार, जिन्होंने मेरा वीडियो को अभी तक जाकर नहीं देखा यार, जो पिछला वाला ब्लॉग था, तो यार जाओ मेरे चैनल का जो थी टाइटल है उसको ऊपर आप प्रेस करो, उसके बाद से मेरा वीडियो का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। तो यार जाओ जाकर यार पहले वीडियो देखो, उसके बाद से फिर टाटा वाला वीडियो भी अपलोड करना, उसके बाद से ज़्यादा वीडियो अपलोड होगा। ओ भाई ये चलेगा, बोले नहीं होगा भैया, ये चलेगा, ये चलेगा,
हाँ